हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल AKS क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा यूपी ट्रिपल एस सी 04 एग्ज़ाम 2019 04 परीक्षा 2019 से संबंधित जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट की डेट जारी कर दी गई है। तो इस वीडियो में आपको इसी से संबंधित पूरी जानकारी देखने को मिलेगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे इस चैनल पर आने वाली कोई भी अपडेट आप मिस ना करें। साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, और हमारे अन्य वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा जो सूचना जारी की गई है उसके अंतर्गत आयोग के विज्ञापन संख्या 4 परीक्षा 2019 कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2019 के लिखित परीक्षा में अहर पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके टंकण ज्ञान के परीक्षण हेतु टंकण परीक्षा दिनांक 23 जून 2021 से कराया जाना निर्धारित किया गया है। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र व प्रवेश पत्र के संबंध में यथासमय आयोग की वेबसाइट के माध्यम से सूचित किया जाएगा। तो दोस्तों, जिन्होंने भी 04 परीक्षा 2019 के लिखित एग्ज़ाम में क्वालिफ़ाई किया है उनके लिए अच्छी खुशखबरी है। उनको 23 जून 2021 को टंकण परीक्षा यानी टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है, और परीक्षा केंद्र और प्रवेश पत्र के संबंध में अभी सूचित नहीं किया गया है। इसकी सूचना समय आने पर आयोग की वेबसाइट पर की जाएगी। तो दोस्तों, जितने भी अभ्यर्थी इसमें पास हुए थे वो अपनी टाइपिंग को और मजबूत कर लें, क्योंकि इसका टाइपिंग टेस्ट जल्दी होने वाला है और 23 जून को इसकी तिथि निर्धारित की गई है। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों के साथ वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें, जिससे आप इस चैनल पर आने वाली कोई भी अपडेट आप मिस ना करें। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब अगले वीडियो में मुलाकात होगी। धन्यवाद।